अक्लिफा इंडिका, खोखली या हरित मंजरी इज अ ब्यूटिफुल इंडियन ड्रग फॉर वॉयलेंट कॉफ, बहुत तेज खांसी, सूखी खांसी जिसके बाद ब्लीडिंग हो जाती है, हेमोप्टिसिस होती है, और ये सारी कंप्लेंट सुबह बहुत ज्यादा होती हैं। सारे पैथोलॉजिकल हेमरेजेस जिसमें कि सुबह या मॉर्निंग में एग्रेवेशन होती है। अक्लिफा इंडिका इज अ ब्यूटिफुल एंड वंडरफुल ड्रग। चेस्ट में पेन होगा, हिमरेजेस होंगे, इसको कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे मिलीफोलियम से? मिलीफोलियम में ब्लडी स्पूटम होता है, और जो हेमोप्टिसिस है उसके साथ आपको एसोसिएटेड सिम्टम्स मिलेंगे, सप्रेस्ड मेंसेस, हेमरॉइड्स या वॉयलेंट पैल्पिटेशंस। ऐसा अक्लिफा इंडिका में नहीं होता। अक्लिफा इंडिका कैसे देना है? 5-5 बूंद आधा कप पानी में मदर टिंचर दिन में 3 बार शुरुआत में। विल गिव यू वंडरफुल रिजल्ट्स।